छोटी छोटी तकलीफों के लिए हर बार दवाई क्यों? घर के ये नुस्खे ही काफी हैं। सुनो जरा। फैक्ट 1, खांसी जुकाम ने परेशान कर रखा है? बस 1 चम्मच शहद में थोड़ा अदरक रस मिला लो, दिन में 2 बार लो और देखो खांसी भागेगी फटाफट। फैक्ट 2, पेट में गैस या भारीपन? गुनगुने पानी में नींबू और थोड़ा काला नमक डालो, 1 घूंट में पी जाओ, राहत तुरंत मिलेगी। फैक्ट 3, सर्दियों में ठंड लग रही है? तुलसी, अदरक और काली मिर्च की चाय पीना शुरू करो। ये चाय नहीं, इम्यूनिटी बूस्टर है भाई। याद रखना, दादी नानी के नुस्खे पुराने नहीं, आज भी सबसे काम के हैं।